क्या आपकी भी आदत है बार बार उंगलियों को चटकाने की? कई लोग मानते हैं कि नकल क्रैकिंग से आर्थराइटिस हो जाता है, लेकिन साइंस कुछ और कहती है। असल में जब आप जॉइंट्स को खींचते हैं तो उनके बीच के फ्लूइड में गैस बबल्स बनते और फटते हैं। यही आवाज हमें चटकने जैसी सुनाई देती है। अभी तक कोई स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं है कि नकल क्रैकिंग से आर्थराइटिस होता है, लेकिन अगर ये बहुत ज्यादा किया जाए तो लिगामेंट्स पर स्ट्रेस आ सकता है और जॉइंट्स लूज महसूस हो सकते हैं। मतलब ओकेजनल क्रैकिंग सेफ है, पर लगातार हैबिट नुकसानदेह हो सकती है। जेनेरिक आर्ट मेडिसिन, वही काम सही दाम।